रख के और इस चिप को मैं इसके ऊपर आराम से रख दूंगा। ये देखिए मैं ऑन करूंगा, ये देखें जी लाइट हमारी रिपेयर हो चुकी है। यकीन मानो आप मुझे 15 चिप्पे 20 100 चिप्पे दे दो ना, अगर मैं यहाँ पे बैठ जाऊँ तो जो ख़राब चिप्पे हैं मैं उनको, मेरी रात लगेगी, मैं उन चिप्पों को रिपेयर मैं इसको उठा लूँगा। ये देख, सबसे पहले आपने करना क्या है, अगर आपको पता नहीं है कि इस लाइट का पॉजिटिव, ये असेंबली लाइट होती है ना, इसमें भी पॉजिटिव नेगेटिव का मसला होता है, बिल्कुल देसी और जुगाड़ वाला तरीका। ये तारें आप लोगों ने ऐसे इसकी निकाल के 2 ट्वीज़र आप लोगों ने ले लेने हैं, इसी में गर्म कर लेते हैं, लग जाती है एक चिप को रिपेयर करते हुए। ठीक है, तो मैं टाइम का भी आपको टाइम पीरियड भी बता। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद मेरे यूट्यूब चैनल में। यहाँ पे देखिए ये मेरे पास बल्ब आया और इसके अंदर अगर आप गौर से देखें तो इसके अंदर एक LED ख़राब है। ये देखें जी, ये आप लोगों को पता होगा कि जिस लाइट के अंदर कट पड़ जाता है, ब्लैक निशान पड़ जाता है, तो वो LED जो है लाइट वो खराब, असेंबली लाइट जो होती है वो ख़राब हो चुकी होती है। ठीक है, तो अभी ये सारी चिप ठीक है, तो मैंने इसे करना क्या है कि मेरे पास ये एलिमेंट है, तो मैंने इसी एलिमेंट की मदद से क्या करना है जी, इस लाइट को ठीक करना है। तो ये मेरे पास एक पुरानी चिप पड़ी है, तो मैंने इसी चिप में से एक बल्ब निकालना है और इस चिप में लगा देना। ठीक है, तो मेरा जो बल्ब है वो रिकवर हो जाएगा। आप वीडियो एंड तक देखें इंशाल्लाह आप लोग। मैं आज कटिंग नहीं करूंगा, बिल्कुल आप लोगों को दिखाऊंगा। पहले तो होता था ना कि मैं वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती तो कटिंग कर देता था, लेकिन यह है कि मैं आज आप लोगों को बिल्कुल A to Z बताऊंगा कि आप किस तरह कर सकते हैं, मैं किस तरह करता हूँ, मुझे कितनी देर लग जाती है एक चिप को रिपेयर करते हुए। ठीक है, तो मैं टाइम का भी आपको टाइम पीरियड भी बताऊंगा कि मैं कितना, मतलब है कि मेरा टाइम लग जाता है इस चिप को रिपेयर करने में। ठीक है, मतलब ये है कि ऐसे लग रहा होगा कि आप अपनी आंखों से सामने मुझे रियल टाइम में देख रहे हैं। वीडियो स्टार्ट करते हैं, कोई टाइम ज़ाया नहीं करते। सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं। इस तरह के 2 ट्वीज़र आप लोगों ने ले लेने हैं, इसी में गर्म कर लेता हूँ। ठीक है, इसका स्विच लगा देते हैं। इतनी देर में क्या करते हैं, इसको भी हम खोल लेते हैं। इसका स्विच मैंने लगा दिया है, तो इसको हम क्या करते हैं, इतनी देर में खोल लेते हैं। इतनी देर में ये गर्म हो जाएगा हमारा एलिमेंट। यार बाकी ये है कि कोशिश किया करें यार, वीडियो को लाइक कर दिया करें। यकीन मानो मेरी यही ट्राई होती है कि यार आप लोग चलो कुछ सीख जाएं। मेरे लिए तो ये है कि सदका जारी हो जाएगा। ठीक है, और जो सीखेगा वो मुझे दुआ करेगा। मेरी ये कोशिश होती है कि यार आप लोग किसी न किसी तरह कुछ न कुछ सीख जाएं। इसमें मेरा फ़ायदा ये है कि मुझे इस चीज़ का अजर मिलेगा। ठीक है, मैं आप लोगों से फ़ीस वगैरह तो कोई लेता नहीं हूँ, या आप ये समझे कि ये फ़ीस वगैरह मैं लेता हूँ, नहीं। मेरा मकसद ये होता है कि मैं आप लोगों को कुछ ना कुछ नया कुछ सिखाता रहूँ। ठीक है, मैंने पहले भी वीडियो लगाई थी, लेकिन काफ़ी लोगों को इस चीज़ की समझ नहीं आई थी। ये इस तरह की चिप आप लोगों ने निकाल लेनी है, बिल्कुल देसी और जुगाड़ वाला तरीका। ये तारें आप लोगों ने ऐसे इसकी निकाल लेनी है। ये देखें, वीडियो लंबी हो जाए उसके लिए माजरत, लेकिन यार मैं अगर वीडियो मेरी लंबी होती है तो मैं कुछ सिखा रहा होता ना, कोई मैं अपना ज़ाती मकसद तो नहीं पूरा कर रहा होता ना। क्योंकि काफ़ी लोग मुझे कमेंट करके कह रहे होते हैं कि सर आप वीडियो लंबी बना देते हैं। मेरा मकसद यही होता है कि मैं आप लोगों को कुछ समझाऊं। तो इसमें जो चिप ख़राब है, सबसे पहले आपने करना क्या है, अगर आपको पता नहीं है कि इस लाइट का पॉजिटिव, ये असेंबली लाइट होती है ना, इसमें भी पॉजिटिव नेगेटिव का मसला होता है, आपको नहीं पता लग रहा है कि यार इसका पॉजिटिव नेगेटिव नहीं है, तो इसका भी मेरे पास हल है। आपने क्या करना है, इसके ऊपर निशानी लगा लेनी। ये देखिए ये चिप, इसका ये असेंबली ख़राब है ना, तो मेरा ये कैपेसिटर वाली साइड है ना, यहाँ पे है। ठीक है, तो मैं इसको यहाँ पे रख के ना, और दूसरी जो LED जो होगी उसको भी इसी तरह आपने सामने आमने सामने रख लेना। ये देखें मैंने इसी निशानी लगा के यहाँ पे रख दिया, और मैं अब क्या करूँगा, इसमें ये लाइट उठा लूँगा। ये जो मेरी ख़राब लाइट है मैं इसको उठा लूँगा। ये देखें, बस उसके बाद मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ से उठा के साइड पे कर लूँगा। आराम से करना है ताकि कैपेसिटर हमारा ना उधर। ठीक है, अब जिस रोक पे इसको रखा हुआ था, इसी रोक पे इसको रख के इसकी एक LED हमने उठा लेनी है। यहाँ पे देखिए आप लोगों के सामने है, ये पुरानी मैं इधर फेंक देता हूँ, और इसको मैंने यहाँ पे रख दिया। और अब मैं क्या करता हूँ, इसको भी मैं उठा लेता हूँ। अब इसको मैंने क्या किया था, उठाया था, इसको इधर रखूँगा,
इधर रख के और इस चिप को मैं इसके ऊपर आराम से रख दूंगा। ये देखें, ये हमारी चिप जो है रिपेयर हो गई, समझ लें। बस इतनी सी देर है। ये देखिए, आप लोगों के सामने मैंने रिपेयर किया इसे। अब ये हमारी चिप जो है रिपेयर हो चुकी है, ठीक है। मैं इसे ठंडा होने देता हूँ। अगर इसमें कोई और ख़राब हुई तो वो भी हम चेंज कर देंगे। अब मैं आप लोगों को ऑन करके भी चेक करवाऊंगा। 4 मिनट की वीडियो है, 4 मिनट के अंदर मैंने ये चिप रिपेयर कर ली, ठीक है। एक बल्ब ख़राब था। ये एलिमेंट है ना, आप लोग ये कहेंगे कि तो ये बिजली बहुत खर्च कर रहा है। मेरे भाई ये बहुत ही कम बिजली खर्च करता है, ठीक है। ये वो जो आप लोग को इस्त्री वाला तरीका बता रहे होते हैं ना, वो इस्त्री वाला तरीका बहुत ही मतलब है कि इस्त्री बहुत, आप लोग खुद मैच्योर समझदार लोग हैं। आप लोग ये समझिए कि इस्त्री कितने एम्पेयर करंट खाती है, ठीक है। तो ये एलिमेंट है, ये बस एक आधे मिनट के अंदर ये गर्म हो जाता है। आधे मिनट के अंदर इसको आग लग जाती है, ठीक है। इसके ऊपर आप पकौड़े भी बना सकते हैं। मजाक कर रहा हूँ, बनाने नहीं है आप लोगों ने पकौड़े, इसके ऊपर नहीं बनाने। ये सिर्फ आपने जिस मकसद के लिए लेना है बस वही मकसद ही पूरा करना है। यार जो है मेरे भाई वाला ना, ये ना कहें कि यार बंदा जो है ना मजाक करता है हमारे साथ, तो नहीं क्या किया। तो ये करना नहीं है कि पकौड़े बनाने शुरू कर देने। तो इसके अंदर हम तारे वगैरह लगा लेते हैं। मैं चेक करवाता हूँ। ये हमारी चिप थी, मैंने कटिंग वगैरह नहीं की, आप लोगों के सामने कर रहा हूँ, ठीक है। और इसके अंदर ये हम लगा देते हैं 2 तार स्ट्रिप पे, बस ये ठंडी हो ले ना। यहाँ पे मैंने इसे सीरीज लैंप से इसको मैं ऑन करूँगा। ये देखें जी, लाइट हमारी रिपेयर हो चुकी है, आप लोगों के सामने है। लाइट ऑन हो रही है, वही लाइट मैंने रिपेयर की है। अगर कोई अच्छा टीचर आप अडॉप्ट करेंगे ना तो वो आपको अच्छे तरीके से समझाएगा। अगर आप 10 यूट्यूब के चैनल देखेंगे ना 10, तो वो सही तरह अगर आपको नहीं समझा रहे ना, तुक्के लगा रहे हैं, तो फिर आपको कामयाबी नहीं मिलेगी। मैंने आप लोगों के सामने ये देखें, एक लाइट ख़राब थी, मैंने इसके अंदर रिप्लेसमेंट कर दी है। लाइट मेरी ऑन हो गई है। मकसद ये है कि मैंने समझाया भी है और मैंने ये आप लोगों को बताया कि मेरा जो भी टाइम लगेगा मैं इसके अंदर कोई कटिंग नहीं करूँगा। आप लोगों के सामने क्या कोई कटिंग है तो आप मुझे कमेंट में बताना कि मैंने कहाँ पे कटिंग की है। मैंने हत्ता के 2 तारें उठाई हैं, तो वो तारों के लिए भी मैंने पॉज नहीं किया, वीडियो को पॉज नहीं किया। क्यों? क्योंकि आप लोगों को ये फील ना हो कि ये बंदा कटिंग कर रहा है या फेक वीडियो बना रहा है। मैंने आप लोगों के सामने चिप को रिपेयर किया है, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, ठीक है। मेरे लिए कोई अगर कोई और सवाल हो तो सवाल भी कर दिया करें, मैं इंशाल्लाह कोशिश करता हूँ हर बंदे को रिप्लाई करने की, ठीक है। जज़ाकल्लाह। तो यहाँ पे मैंने इसे बंद कर दिया। ये देखें आप लोगों के सामने मैं फिर दोबारा, चिप जो है ना बहुत ज़्यादा गर्म हो चुकी है क्योंकि लाइट है ना, तो मैं दोबारा आप लोगों को चेक करवाता हूँ, थोड़ी ठंडी हो ले। तो ये देखें जी, हमारा जो बल्ब चिप है वो रिपेयर हो चुकी है, ठीक है। तो इस तरह आप अपने बल्ब को ईजिली रिपेयर कर सकते हैं। अगर मैं ये चाहूँ तो इसमें भी ये एक बल्ब ख़राब है तो मैं इसको भी रिपेयर करके, अगर आप कहेंगे तो मैं इसको भी रिपेयर करके चेक करवाऊँगा। जो मैं आप लोगों को कहता हूँ कि रिपेयरेबल दूसरी होती है चिप्पें होती हैं, वो इसी तरह रिपेयर करते हैं। यकीन मानो आप मुझे 15 चिप्पे 20 100 चिप्पे दे दो ना, अगर मैं यहाँ पे बैठ जाऊँ तो जो ख़राब चिप्पे हैं मैं उनको, मेरी रात लगेगी, मैं उन चिप्पों को रिपेयर कर लूँगा। तो मैं वो चिप अगर ख़राब चिप में अगर 15 रुपए की सेल करूँ तो मेरी कितनी प्रॉफिट बनती है। 100 चिप्पों को ज़रब करें तो मेरी कितनी चिप्पों के पैसे बनते हैं, ज़्यादा बनते हैं। लेकिन मैं 2 नंबर काम करता नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला मुझे इस हराम खाने से मुझे बचाए। मैं ये कहता हूँ कि मैं जो करूँ मैं हलाल करके खाऊँ, ठीक है। तो आप भी कोशिश किया करें, जो काम किया करें तसल्ली से किया करें और कोशिश किया करें हलाल रिज़्क़ कमाएं, ठीक है। हलाल रिज़्क़। जज़ाकल्लाह।